नमस्कार दोस्तों, इट्स मी विवेक एंड यू आर वाचिंग वी रॉक एंड पॉप म्यूजिकल चैनल। तो आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि भाई मेलोडी का हॉनर की दिखा दीजिए। तो हॉनर के बहुत सारे वर्जन आते, 32 की स्टूडेंट एडिशन से लेके सुपर फोर्स है, फिर अपना कार्बन फाइबर सीरीज है, बहुत सारी। तो सारी ही मेलोडिका का हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू लाते जाएंगे। तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर दीजिए ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स के रोजाना पिक्स और अपडेट देखने के लिए और बहुत सारे ऑफर्स के लिए। और हमारा गिव अवे सेशन चल रहा है CTX 9000 IN के लिए। जैसे ही हमारे इंस्टाग्राम में 10,000 फॉलोवर हिट करेंगे तो हम वहां से रिजल्ट अनाउंस करें। तो जल्दी से इंस्टाग्राम पे जा करके वी रॉक एंड पॉप को फॉलो कर दीजिए। अभी तक आप इंस्टाग्राम पे नहीं है तो कृपया अकाउंट क्रिएट कीजिए और फॉलो कीजिए। धन्यवाद। तो ये आप देख सकते हैं हॉनर की वन ऑफ द बेस्ट मेलोडिका। तो ये अराउंड आपको 6200 की रेंज में तक जैसी मिल जाती है। तो प्राइस रेंज की एक आपकी क्वेरी आती है कि प्राइस नहीं बताते, वो भी आज हमने बता दी। तो एट अ टाइम जिस टाइम ये वीडियो बन रहा है अराउंड 6200 की वी रॉक एंड पॉप में उपलब्ध है। वाया अमेजोन भी अवेलेबल करवा देंगे आपको। तो देख लीजिए ऐसी कुछ बढ़िया सी केस मिल जाती है, एक बार आप चेक कर सकते हैं। आप देख लीजिए, मैं बॉक्स को करता हूं साइड में और आपको दिखा देता हूं इसका कुछ वेरी फर्स्ट लुक। तो आप देख लीजिए कुछ ऐसा सा देखने को मिल जाएगा। साथ में एक इसका पाइप है, एक माउथ पीस है। तो हम मेलोडिका को निकालते हैं बाहर। तो आप देखिए तो क्या ही लुक आएगा भाई। हॉनर ओरिजिनल सुपर फोर्स 37 जो कि प्रोफेशनल की बहुत ही ज़्यादा रिक्वायर्ड मॉडल है ये। आप एक बार देख लीजिए। तो अपनी चैनल पे और भी कई मेलोडिका हमने दिखाई है, लेकिन ये बिल्कुल हट कर के रिजल्ट लाएगी। तो साउंड क्वालिटी वगैरह भी इसी वीडियो में हम दिखा देते हैं आपको। अनकट टाइप का वीडियो बनाते हैं। ये माउथ पीस यहाँ पे लग जाएगा, यहाँ पे ग्रिप है और ये एक्स्ट्रा अपनी स्लाइवा वगैरह निकालने के लिए एक बटन है, लास्ट में ब्लो कर दिया जाता है। और पहले भी एक बार कर लेते हैं। तो चेक करते हैं इसका साउंड। आई होप एंगल इज प्रॉपर। तो एक एक साउंड हम चेक करते हैं। सबसे पहले एक सी मेजर स्केल ही प्ले करेंगे। तो भाई कितना ही प्यारा सा साउंड है। तो कुछ एक अच्छा सा पीस दिखा के दिखाते हैं। तो आपको एक ब्रीफ आइडिया आ गया होगा। लोअर नोट एक बार चेक कर लेते हैं।
इतना साउंड वो आई गेस इनफ रहेगा। तो आप लोग एक बार देख सकते हैं। तो कितनी ही प्यारी सी ये मेलोडिका है, या फिर आपको हारमोनिका को कुछ भी कह सकते हैं, उसको कई लोग पियानिका कहते हैं, अलग अलग टाइप के नाम है। तो आप क्वालिटी देख लीजिए, और जो कोई भी इसको परचेस करना चाहे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी माहिती दी गई है, या फिर डायरेक्ट दिए गए नंबर 9033773457 के ऊपर आप हमें कॉल कीजिए। ऑल ओवर इंडिया आपको डिलीवरी करवा दी जाएगी, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो आपको टेंशन नहीं पे लेना है, आप कहीं से भी, आप लोग कई लोग कहते हैं कि सर मैं दिल्ली से हूं तो कैसे मिलेगा, कुरियर की फैसिलिटी से आपको भेज दिया जाएगा। तो कोई टेंशन वाली बात यहाँ पे नहीं है। तो जल्दी से ऑर्डर प्लेस कीजिए, आज ही आपकी हॉनर की ये सुपर फूड्स मेलोडिका ऑर्डर कीजिए। धन्यवाद।